नमस्कार, हमारे पास एक MI 8A का फ़ोन है जिसमें कि नेटवर्क की दिक्कत आ रही है। तो मैंने इसमें चेक किया, इसका जो IMEI नंबर था वो भी फाइनल ओके ही है। इसमें चेक किया तो इसमें प्रॉब्लम है इसके नेटवर्क IC से, बेसबैंड अननोन है इसका। ठीक है गाइस, इसमें डायग्नोज करने के बाद इसका जो है WTR IC जो ये वाली है, देख सकते हैं हम, नेटवर्क IC, इसमें प्रॉब्लम थी। मैंने फाइनली इसको चेंज कर दिया हूँ। अब ये इसमें नेटवर्क प्रॉपर आ रहा है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो इस प्रकार आप अपना समस्या हल कर सकते हैं। धन्यवाद गाइस।